दोस्तों, क्या एक बड़ी भारी कुल्हाड़ी फ्रिज को बीचों बीच से काट सकती है? दरअसल एक बड़ी धारदार कुल्हाड़ी जिसे लगभग 140 फीट ऊपर से गिराया जाएगा, तो क्या ये कुल्हाड़ी फ्रिज को बीचों बीच से काट पाएगी या फ्रिज को कुछ नहीं होगा? गाइस, कुल्हाड़ी बिल्कुल धारदार होती है जिससे लकड़ियां आसानी से कट जाती है, बट क्या वो फ्रिज को काट पाएगी? तो चलिए देखते हैं। लेकिन फ्रिज को बीचों बीच से काटने के लिए हमें बड़ी कुल्हाड़ी की जरूरत है। गाइस, एक बड़ी कुल्हाड़ी को 140 फीट ऊपर एडजस्ट कर दिया गया है और अभी उसे फ्रिज के ऊपर छोड़ा जा रहा है। कुल्हाड़ी भारी होने की वजह से बिना हिले उसी जगह पर गिरती है। तो गाइस, जैसे ही कुल्हाड़ी को छोड़ा जाता है, फ्रिज के ऊपर जैसे ही कुल्हाड़ी गिरती है, फ्रिज के बराबर दो हिस्से हो जाते हैं। गाइस, आप देख सकते हैं फ्रिज का हाल कितना बुरा हो चुका है। फ्रेंड्स, आपको ऐसे अमेजिंग वीडियोस पसंद आते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। सी यू सून।